तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इधर पाइप का बैंड कट के बनाया गया है। इधर वेल्डिंग करने के लिए इधर रूट भरा रहा है। तो बिल्डर साहब हमारे रूट भर रहे हैं गाइस। तो आप लोग देख सकते हैं। तो बिल्डर साहब बताइए कितना mm का राड है? 2.5 का है। 2.5 mm का राड से इधर रूट भरा रहा है मेरे दोस्तों। अभी इधर 3:15 से इसका फाइनल रूट भरा है, फाइनल मराएगा इसका वेल्डिंग। आप लोग रूट देख सकते हैं दोस्तों। अभी फाइनल का आपको मैं शूट करके दिखाता हूँ।